हेलो एवरीवन, माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर आर के चौहान मेडिसिन ज्ञान में आपका स्वागत है, जहां पर आपको मिलती है मेडिसिन संबंधी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। आज हम इस वीडियो में जिस सिरप की बात करने वाले हैं उस सिरप का नाम है ब्रूजिडेक्स कफ सिरप। आज हम इस वीडियो में ब्रूजिडेक्स कफ सिरप के यूजेज, कंपोजिशन, साइड इफेक्ट, मैन्युफैक्चर और प्राइस की बात करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। सबसे पहले ब्रूजिडेक्स कफ सिरप के कंपोजिशन की बात करें तो इस सिरप में टर्बोटालाइन सल्फेट 1.25 mg, ब्रोम हेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड IP 4 mg, जुआ फेनेसिन 50 mg पाया जाता है। अगर ब्रूजिडेक्स कफ सिरप के यूजेज की बात करें तो इस सिरप का यूज साधारणतः बलगम वाली खांसी के लिए यूज किया जाता है। गाइज आपको बता दें, ब्रूजिडेक्स कफ सिरप एक बलगम वाली खांसी का कफ सिरप होता है जो श्वास नली में जमी बलगम, गले की खराश, आदि से बलगम को पतला कर देता है या हटा देता है और बलगम वाली खांसी को ठीक करने में सहायक होता है। गाइज आपको बता दें, ब्रूजिडेक्स कफ सिरप बलगम वाली खांसी का एक बेहतरीन कफ सिरप होता है। अगर किसी व्यक्ति को बलगम वाली खांसी हो गई है, धसका हो गया है, गले में खराश है, तो उस स्थिति में ब्रूजिडेक्स कफ सिरप का यूज़ करना अत्यंत आवश्यक होता है और इसका रिजल्ट भी बेस्ट होता है। अगर ब्रूजिडेक्स कफ सिरप के साइड इफेक्ट की बात करें तो इस सिरप का ज़्यादा यूज करने से सिर दर्द या वोमिटिंग जैसी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। अगर ब्रूजिडेक्स कफ सिरप के मैन्युफैक्चर की बात करें तो डॉक्टर रेड्डी लैबोरेटरी लिमिटेड द्वारा इस कफ सिरप का मैन्युफैक्चर किया जाता है। अगर ब्रूजिडेक्स कफ सिरप के प्राइस की बात करें तो 172 रुपये में 100 ml की एक सिरप की एक बोतल आपको किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटे को बजाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।